हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापा जी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों आज आपके लिए ओप्पो A17 फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं। तो आज के टॉपिक में बात करेंगे दोस्तों हम अपने फ़ोन के टैप साउंड के बारे में। जैसे कि दोस्तों हम कोई भी चीज़ को टैप करते हैं और इस साउंड आने लगता है, तो इस साउंड को आप कैसे बंद करेंगे। तो जैसे कि दोस्तों आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी न्यू वीडियो लेके आएंगे जो आपको नोटिफिकेशन द्वारा सबसे पहले मिलेगी। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो फर्स्ट ऑफ ऑल सेटिंग ओपन करेंगे। देन दोस्तों सेटिंग ओपन करने के बाद यहाँ जाना है हमें साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे। तो देन इसे टैप कर देंगे। टैप करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और आपको यहाँ पे इस ऑप्शन पे जाके टैप कर देना है। देन जैसे ही टैप करेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे सबसे नीचे साउंड एक ऑप्शन होगा, सबसे नीचे पे टच साउंड देख पा रहे हैं। तो इस साउंड को आपको ऑफ कर देना है। जैसे ही ऑफ करेंगे आपके फ़ोन में टच साउंड बंद हो जाएगा। जैसे कि दोस्तों देख पा रहे हैं कि हमारे फ़ोन में टच साउंड बंद हो गया है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप अपने फ़ोन में टच साउंड को ऑफ कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। उम्मीद है आप हमें बिल्कुल सपोर्ट करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।